نحمده ونسلم ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والبرهان الرشيد قد أفلح من زكر صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد نبيك وحبيبك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين ایک مرتبہ اور حدیث درود شریف جھوم جھوم کے نظر کریں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عبدك ونبيك وحبيبك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قولنا انني في بحر هم مغرق بكلتي سهل لنا اشتاقنا يا حبيب الاله خذ بيدي ما لي عجزي سواك مسندي تقبل لي ولا تدس والي اغثني اغثني سيدي انظر بهالي يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم غوث اعظم بمن بے سر اسامہ مددے قبلہ دی مددے کعبہ امام مددے یا حضرت سلطان شیخ سید شاہ عبدالقادر جیلانی شیخ اللہ احمد غوث اعظم شاہ جیلا یک نظر کن سوئے ماں من با احوالم پریشانم پریشانم رحم کن برحال ماں بگی داب بلا افتاد کشتی ضعیفان و شیر چاہات کشتی اشرف زمانہ زمانہ درہائے وسطرہ سکرید کرم کشاں یا سید اشرف جہانگیر دست منظار و ماتم آگیر یا حفیظ اللہ حبیب اللہ عبداللطیف الودت فی کل حالین یا غیث مستغیث قادریم نارائے یا غوث اعظم میزنم دنج شیخ بکر اللہ رب العالم میزنم قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم دمج شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم یا سید ابراہیم رم النظر کرم اکبار کن نشاد دل شاد کن انار رم گلزار کن یا سید سعداد یا شاہ ابراہیم حادی برحق اللہ عظیم بحر غوث العظم بحر شفیع المذنبین حمد عزیز کا مایا صراط مستقیم المدد یا سیدی سندی مرشدی والدی المدد المدد یا سیدی سندی مرشدی والدی المدد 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 ایک مرتبہ اور حدیث درود شریف نظر کریں پڑھیں باوزِ بلند اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد عبدک و نبیک و حبیبک و رسولک النبی الامی و علی آلہ و صحبہ اجمعین حضرات محترم خطبہ مسلمہ کے بعد آپ نے سماعت کیا کہ میں نے بڑی ہی مختصر آیت کریمہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا حضرت محترم اس آیت کریمہ پہ آپ نے بارہا بیانات سنے ہوں گے لیکن آج آپ کا پالا کسی اہر خیر سے یا ہر کسی سے نہیں پڑھا ہے ایک قادری فقیر سے پالا پڑا ہے آپ کا اور گلزار حفیظیہ کے ایک پھول سے پالا پڑا ہے تو عرض یہ کرنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں بیانات سن کر آپ نے اپنے سماعتوں کے حوالے کیے جتنی مناقب اور وہ کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ دن رات پیغامات سنتے رہتے ہیں لیکن اس کے باوجود ایک کمی ہے وہ کمی ہے بد عملی یا بے عملی کی کمی ہے کہ ہم اہل سنت اور اہل حق ہونے کے باوجود عمل سے دور ہیں عزیزان محترم یاد رکھیں آپ کسی پیر سے مرید ہوتے ہیں تو اس پیر کے ہاتھ پر یہی وعدہ کرتے ہیں آج کے بعد میں فرائض اسلامیہ کو درگزر نہ کروں گا ان کو پشپشت نہیں ڈالوں گا میں عہد کرتا ہوں اللہ کی بارگاہ کے جتنے بھی عہد ہے جتنے بھی گو کہ فرائض اسلامیہ ہے واجبات اسلامیہ ہے اس پر عمل پیرا رہ کر زندگی گزارنے کی کوشش کروں گا
यही वादा करते हैं ना अपने पीर के हाथ पर, तो वो वादा कहाँ चला जाता है? मुरीद हो जाने के बाद बस नमाजों को पसे पुष्ट डाल देना, यही इरादत है, इसी का नाम वो के मुरीद होना है? नहीं अजीजात मोहतरम, मैं एक सादे अंदाज में, तकरीरी अंदाज में बयान नहीं करूँगा, एक सादे अंदाज में आपको समझाने की कोशिश करूँगा और आपकी समातों के हवाले वो पैगाम पहुँचाने की कोशिश करूँगा, ताकि जो आयत करीमा मैंने तिलावत की है उसके माना और मफहूम के एतबार से पैगाम मेरा आप तक पहुँच जाए। आयत करीमा का तर्जमा उलमा किराम ने फरमाया, कद अफलहा मन ज़क्का, बेशक कामयाब वो हो गया, कामयाब हो गया जिसने अपना या अपने नफ्स का तज़किया किया। याद रखें, उलमा फरमाते हैं कि जब आदमी गुनाह में मुलविस होता है, गुनाह करता है, तो उसके सीने पे, उसके दिल पे एक सिया धब्बा बन जाता है। आपने बारह सुना होगा, सिया धब्बा बन जाता है, और अब वो धब्बा जैसे जैसे गुनाह की ज़िंदगी में वो आगे बढ़ता चला जाता है, उसका अगर तदारुक ना किया जाए, दुनियावी मिसाल के तौर पे अगर मैं आपको समझाऊं तो मैं कह सकता हूं एक बर्तन है जिसमें आपने, जिसको आपने वो कि चूल्हे पर रखा है, उस पर आपने वो कि कुछ बनाना शुरू किया, एक दिन बनाया, सुबह बनाया, शाम को बनाया, अगले दिन भी उसको धोया नहीं बल्कि उसको इस्तेमाल करते चले गए, उस पर वो कि दिन दिन मेल कुचैल चढ़ता चला गया, गंदगी और वो कि उस पर मेल कुचैल चढ़ता चला गया। अब उसको जब आप धोते हैं तो आप मनो मन पानी बहा दीजिए, हज़ारों लीटर पानी बहा दीजिए, लेकिन वो साफ होने वाला नहीं है। आपकी समझ में आ रही है बात? तो मैंने बर्तन की मिसाल दी कि हमारा दिल बर्तन के मिसल है, जब हमने गुनाह किया तो हमारे दिल पर एक सिया धब्बा बन गया, और अब वो धब्बा दिन दिन बढ़ता चला जा रहा है। जिस तरह हम बर्तन को बगैर धुले यूज़ कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, वैसे ही वो धब्बा दिल पे बढ़ता चला जाएगा, यहाँ तक के पूरे दिल को काला कर देगा, सियाह कर देगा। अब आपके वो के हक़ और बातिल की तमीज़ आपके दिलो दिमाग खो चुके होंगे, आपकी अक्ल व खिरद हक की पहचान कर नहीं सकती है। हक आप सुनते हैं लेकिन हक पर अमल पैरा नहीं हो पा रहे हैं। हक दिन रात आपकी समातों के हवाले उलमा इकराम कर रहे हैं, हक दिन रात आपके आप तक वो के उलमा इकराम पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। उलमा सुबह तकरीर में कहते हैं फजर के बाद, ए लोगो नमाज तुम पर फ़र्ज है, आपको मस्जिद में अजान के जरिए हैया सलाहियाल्फलाह की सदाएँ आती है। उलमा किराम अपनी तकारीर में कहते हैं, ए लोगो नमाज तुम पे फ़र्ज की गई है, ज़कात तुम पे फ़र्ज है, हज इस्तितात के बाद तुम पे फ़र्ज है, रोज़ा तुम पे फ़र्ज है, लेकिन आज क्या वजह है कि हमारे कानों में जू तक नहीं रेंगती है, हमारे हम गफलत की ऐसी चादर ओढ़े हुए हैं कि आज हमें वो हक की बात पसंद ही नहीं आती है, हमारे वो के हम अमल करने के लिए तैयार ही नहीं होते हैं, हम मस्जिदों का रुख ही नहीं करते हैं, आखिर वजह क्या है? याद रखें उलमाए किराम, क्योंकि मैं खुद एक मदरसे से पढ़ के निकला हूँ तो इस बात का मुझे तजर्बा भी है कि उलमाए किराम जब मदरसे से फारिग हो जाते थे, दीन का जो इल्म, जो सिलेबस, जो फ़न सिखाया जाता है, दीन में जितने भी फ़न हैं, सर्फ नोहो कवायद फ़िका और आपके इसी तरीके से तफसीर वगैरह जो कुछ पढ़ाया जाता है 8 साल में, ठीक है, तो उसको पढ़ने के बाद उलमा किराम खानकाहों का रुख किया करते थे, पिराने इज़ाम का रुख किया करते थे, पिराने इज़ाम के बारगाह में वो के अपने असातिज़ा के बारगाह में जानू तलमुज तय करने के बाद पिराने इज़ाम की बारगाह में हाजिर हो जाते। अरे फैक्ट्री में आईना तैयार कर दिया गया है लेकिन अब उस आईने को सैकल करने की ज़रूरत है, उसको इस्तेमाल कर, यूँ इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। आईना जब सैकल हो जाएगा, सैकल तैयार होने के बाद, यूँ तो आप आईने से नुकसान उठा सकते हैं, आईना से आपको ज़ख्म हो सकता है, आपका हाथ उंगली कट सकता है, जब आईने को मुकम्मल आईने के तौर पर बना दिया जाएगा अब उससे आप फ़ायदा उठा सकते हैं, अब उससे आपको अब फ़ायदा पहुँच सकता है। तो उलमा किराम जब क्या
तालीमे दीन से फारिग हो जाते तो उलमा पीराने एजान का रुख करते थे, उनके बारगाहों में हाजिर होते थे। बहरहाल अर्ज में करूं कि यही एक रवाज एक सदियों से चला आ रहा था, लेकिन इस दौर में अफसोस के साथ ये कहना होता है कि एक रिक्शा चलाने वाला आदमी, एक आम जिंदगी जीने वाला आदमी और एक मस्जिद का इमाम या एक आलिम दीन, दोनों की जिंदगी में ज्यादा कोई बहुत फर्क नजर नहीं आता अमली एतबार से। यानी एक रिक्शा वाला आदमी अगर नमाज फराइज अदा करता है और एक आलिम दीन भी फराइज अदा करता है, मैं क्या कहना चाहता हूँ गौर से सुनिएगा। ऐसा नहीं हो कि आप अपने सुबह इमाम साहब के साथ बराबर जाके खड़े हो जाए, साहब हजरत सैयद साहब ने फरमाया था कि आलिम और इमाम और आम आदमी में कोई फर्क नहीं है, गौर से सुनिएगा। तो मैं जो कहना चाहता हूँ वो ये कि एक आम आदमी में यानी तसव्वुफ के एतबार से पहले जो इमाम हुआ करते थे वो वाकई में इमाम हुआ करते थे। आइमाए किराम जब नमाज अदा करते थे या करवाते थे तो वो वाकई में ही नमाज अदा करते थे, अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में हाजिर हो जाया करते थे। आज के इमाम वो के जब नमाज करते हैं या आज का आम आदमी भी जब नमाज पढ़ने खड़ा होता है तो वो पूरे मार्केट का चक्कर लगा कर या अपनी दुकान का हिसाब करके फारिग हो जाता है, नमाज से जैसे ही फारिग होता है शैतान वसवसा डालता है उसके दिल में। लेकिन जब उलमा मदारिस के रुख से फारिग होते, मदारिस से फारिग होते, तो आइमाए किराम और उलमाए इज़ाम पीराने इज़ाम मशायखे इज़ाम की बारगाह में हाजिर हो जाते और अपने आप को गो के अमल वो अमल करवा कर उनके नफ्स का तज़किया फरमा दिया करते थे, उनका तस्वियाई अखलाक फरमा दिया करते थे। अब वो अमल की भट्टी में इस तरह कूट कूट कर गो के बामल बना दिया गया है कि अब उनको अमल की भट्टी में ऐसा मांजा गया है कि उनके दिल पे चढ़ी हुई गंदगी इस तरह साफ हो गई है कि कयामत तक उनके दिल पर फिर दाग नहीं आने वाला है, कोई गुनाह उनके दिल पर स्याही नहीं गोखे जमा सकता है। ये खानकाहों का काम था। अब मैं जो बताने जा रहा हूँ असल बात यह है कि आप देखें, गौर से समाप्त करें, इधर उधर नजरें होगी तो मैं बात नहीं कह सकूँगा अपनी, तो आप गौर से सुने, क्योंकि मैं जिस कुर्सी पे मौजूद हूँ और जिस गद्दी पे मैं बैठा हूँ ना, उसका फ़र्ज यही है भाई, है ना। सिर्फ मैं आपको बहला फुसला कर रात गुजार कर चला जाऊँगा, वक्त लेकिन हजरत मोहतरम मुझे मेरी ड्यूटी पूरी करनी है, आप तक दीन का पैगाम पहुंचाना है और आपको अमल की तरफ लाना है, आपको बाअमल बनाना है, ये मेरी ड्यूटी है। इसलिए आप गौर से सुने कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दो तरह के अहकाम इंसान पर लागू किए हैं, वो अहकाम जो हमारे कालिब पे लागू किए हैं यानी हमारे जिस्म पे लागू किए हैं, वो फराइज़ इस्लामिया है, है नमाज हम पे हमारे जिस्म पे लागू है, रोज़ा हम पे हमारे जिस्म पे लागू है, हज हमारे जिस्म पे लागू है। आप कहेंगे साहब हमारे रूह ने हज कर लिया तो नहीं चलेगा, हज का फर्ज अदा नहीं होगा। आपको जिस्म के साथ जब आप साहिब इस्तेताअत हो जाएंगे तो आपको जिस्म के साथ हज करने जाना होगा। अगर आप पे नमाज फर्ज हो गई है तो आपको जिस्म के साथ मस्जिद में पंच वक्ता नमाज अदा करनी है। आप कहेंगे साहब मैं तो सो जाता हूँ फिर नमाज मेरी रूह अदा करती है, नहीं चलेगा। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आप पे फर्ज किया है, आपके जिस्म पे अहकाम लागू किए हैं। अच्छा, गौर करने की बात है कि जिस्म पे जो अहकाम लागू फरमाए हैं वो उनकी दो किस्में हैं, वह अहकाम जिन्हें करने का हुक्म दिया गया है हमें और वह अहकाम जिनसे हमें रोका गया है। यानी कुछ वह अहकाम हैं जो अवामिर से है, यानी अल्लाह ने हुक्म दिया है हमें उन अहकाम को करने का, जैसे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात वगैरह,
इनका अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें अदा करने का हुक्म दिया है। और कुछ अहकाम वो है जिनसे हमारे जिस्म को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रोकने का हुक्म फरमाया है, ये नवाही है, इनसे हमें रोकने का हुक्म फरमाया है। मिसाल के तौर पे सूद खोरी है, शराब खोरी है, बदकारी है, है ना, ये सारी चीज़ों से हमें हरामकारी से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रोकने का हुक्म फरमाया, रुकने का हुक्म फरमाया, इनसे हमें रुक जाना है। लेकिन दूसरी तरह के जो आमाल हैं वो हमारे दिल पे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लागू किए हैं, जो अहकाम दूसरी तरह के जो अहकाम हैं वो हमारे दिल पे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लागू किए हैं, और उनकी भी दो किस्में हैं, अवामिर और नवाही। कुछ काम वो है जिन्हें हमारे दिल को करने का हुक्म दिया गया है, और कुछ काम वो है जिनसे हमारे दिल को रोका गया है। अब सुन लीजिए वो काम क्या है जिन्हें हमारे हुक्म हमारे दिल को करने का हुक्म दिया गया है, वो है अल्लाह रब्बुल इज्जत पे ईमान लाना, उसके फरिश्तों पर ईमान लाना, उसकी किताबों को मानना, उसके रसूलों पर ईमान लाना, कयामत के दिन पे और तकदीर पर ईमान लाना, ये वो कि हमारे दिल को हुक्म दिया गया है। और साथ ही साथ इसके लवाजिमात ये भी है, सब्र शुक्र और साबिर और शाकिर बनकर ज़िंदगी गुजारें, ये भी हुक्म हमारे दिल को दिए गए हैं। और हमारे दिल को जिन चीज़ों से मना किया गया है वो क्या है, वो है हसद, बुग्ज, कीना, इस तरह की तकब्बुर, घमंड, निफाक, कुफ्र जैसी बीमारियों से हमारे चीज़ों से हमारे दिल को वो के मना किया गया, रोका गया है कि ए लोगों हसद में मुबतला ना हो, हसद तुम्हारे तुम्हारे आमाल को यूं बर्बाद कर देगा जिस तरह आग लकड़ी को बर्बाद कर देती है, लकड़ी को जलाकर खाक कर देती है। बहरहाल अलग अलग बहुत सारी रवायतें मिलती हैं, लेकिन मैं तफसील में नहीं जाना चाहता, मैं जो बयान करना चाहता हूँ, जो समझाना चाहता हूँ वो ये कि अब आप देखें खानकाई निज़ाम क्या करता है, खानकाई निज़ाम किस तरह काम करता है। आप देखें जब उलमाए किराम खानका का रुख करते थे तो तज़किया किस चीज़ का नाम है, तज़किया जो आपके बर्तन को मांझ कर एकदम क्लियर कर दिया जाए, ज़िक्रुल्लाह के गो के ज़रबों से आपके दिल को गो के जैसे आप सर्फ एक्सल से आंगन को धो देते हैं, और आपके आंगन में अगर कोई है तेल का धब्बा तेल गिर जाए और उसको आप साफ ना करें और उस पर गंदगी जम जम जमते जमते एकदम इतनी गहरी जम जाए कि अब वो एक दो बार धुलने से उतरने वाली नहीं है, जब तक कि आप उसको खुरच कर साफ ना कर दें, जब तक कि भारी से भारी उसके ऊपर आप सर्फ यूज़ ना करें, तब तक वो तेल का धब्बा उतरने वाला नहीं है। यही गुनाह की मिसाल उलमाए किराम ने दी है कि ये दिल पे जो गुनाह का धब्बा होता है, गुनाह की स्याही छा जाती है, ये यूँ नहीं जाने वाली है, इसमें वो के नफ्स का तज़किया करना होता है, नफ्स को वो के और मशाइख़े इज़ाम की बारगाह में ज़ानूए तलमुस दे करवाना पड़ता है, जब जाकर इस नफ्स का तज़किया होता है। अब मैं अर्ज़ करने जा रहा था वो ये कि अब कुछ चीज़ों का हमें हुक्म दिया गया है कि ए लोगों अल्लाह पर ईमान लाना है, और आपके दिल को कुछ चीज़ों से रोका गया है, बुग्ज़, कीना, हसद जैसी बीमारियों से आपको वो कि बचने के लिए कहा गया है। ए लोगों निफाक से बचो, कुफ्र से बचो, तकब्बुर से बचो, हसद और बुग्ज़ से बचो, है ना, इन चीज़ों को वो कि इन चीज़ों से बचने का हुक्म दिया है। तो इसमें उलमाए किराम फरमाते हैं कि और मशाइख़े इज़ाम फरमाते हैं ए लोगों दिल के जो अहकामात है वो इस लिहाज से ज़रूरी है कि ये बड़े ही बारीक मामलात होते हैं, दिल के साथ जो मामलात होते हैं ना बड़े बारीक होते, समझ में नहीं आते हैं जल्दी से। तो आप देखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशार फरमाया कि इन्न फिल जसद मुदगतुन इज़ा सलहत सलहल जसद कुल्लुहु व इज़ा फसदत फसदल जसद कुल्लुहु अला वहियल कल्ब। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशार फरमाया कि ए लोगों तुम्हारे दिल में तुम्हारे जिस्म में एक गोश्त का लोथड़ा है, जब वो सुधर गया सुथरा हो गया तो तुम्हारा पूरा जिस्म सुथरा हो गया, और जब वो फासिद हो गया ख़राब हो गया तो पूरा जिस्म ख़राब हो गया, खबरदार वो तुम्हारा दिल है। अब बात क्या समझ में आती है, सूफ़ी किराम फरमाते हैं कि बात ये समझ में आती है ए लोगों दिल के मामलात बड़े बारीक है,
दिल के मामलात में अगर गौर ना करोगे, दिल का तज़किया और अपने गोके नफ्स का तज़किया ना करोगे, तस्फिया ही अखलाक ना करोगे, तो गोके तुम आमाल करते रहोगे लेकिन गोके तुम अंदर से खाली रहोगे, आमाल का वो नूर तुम्हें नहीं मिल सकेगा जो तुम्हें हकीकत में मिलना चाहिए। जैसे नमाज का वो नूर आप हासिल नहीं कर पाएंगे तस्बीह अखलाक के बगैर, जो आपको जो कि हमारे सूफिया किराम को हासिल था, आप रोज़ा से वो फ़ायदा नहीं उठा पाओगे जो हमारे सूफिया किराम हमारे उलमाए इज़ाम उठाया करते थे, जो हमारे मशाइख़ ने इज़ाम पिराने इज़ाम रोज़ा रख कर लुत्फ़ अंदोज़ी और वो के मज़े की ज़िंदगी गुजारा करते थे, रोज़ा रख कर गो के उन्हें मज़ा आ रहा था, अल्लाह की याद में जो उन्हें चाशनी मिलती थी वो हमें मैसर ना आएगी। हज़रात मोहतरम, मैं अर्ज़ ये करना चाह रहा था कि दिल के मामलात बड़े बारीक हैं। इसी तरीके से मैं आज बताऊं कि आपको मैंने बता दिया कि दिल को इन चीज़ों से रोकना है और इन चीज़ों को करने का हुक्म दिया है, और दिल के मामलात बड़े बारीक होते हैं, इतनी बातें मैंने अर्ज़ कर दी आपसे, लेकिन मुझे पता है आपको अब तक कोई चीज़ समझ में नहीं आई है सही से। हज़रात मोहतरम, मैं इसको एक वाक़े की रोशनी में पेश करता हूँ। हज़रत जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के दौर में एक आलिम दीन मदरसे से फारिग होकर उनकी खानका में आता है और अर्ज़ करता है, सरकार में आपकी खानका में आपके सामने वो के नफ्स के तज़किए के लिए या तस्विया अखलाक के घर से आपकी बारगाह में हाजिर हुआ हूँ। सरकार जुनैद बगदादी ने जैसे और लोग आते थे वैसे उसको भी इजाज़त दे दी। अब सरकार जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सुबह आते, नसीहत फरमाते, पंच वक्त नमाज़ पढ़ो, ये करो वो करो, है ना, ये फ़राइज़ इस्लामिया है, ये वाजिबात दीन है, ये सुनन है, ये नवाफिल है, ये मुसाहिब है, ये फलाह है, दीन के ये अहकामात है, वो बता कर चले जाते। अब वो सुबह शाम उसने हफ्ता डेढ़ हफ्ता गुजारा होगा तो उसने कहा यार ये चीज़ें तो मैं खुद आलिम हूँ, मैं तो बेहतर समझता हूँ इस चीज़ों को, ये तो मैं सीख के आया हूँ। तो हज़रत तो मुझे यही बता रहे हैं फिर से, अब क्या किया जाए। हज़रत कोई चिल्ला कशी बताएं, कोई वजीफ़ा बताएं, मैं वो कि उस वजीफ़े को अदा करूं, वजीफ़ा कर वो कि मैं अपना तस्वीर अखलाक करूं और मैं वो कमाल हासिल करूं जो मुझे हासिल होना चाहिए था, ये इल्म की बातें तो मुझे पहले ही पता है। तो वो ये सोच कर थोड़े दिन तो रहा खानका शरीफ में, फिर एक दिन धीरे से निकल गया कि चलो हम खुद ही वो कि अल्लाह का रास्ता इख्तियार करते हैं, और जंगलात की राह ली और जंगलों में घूमने लगा और जंगलों में अल्लाह का जिक्र करता फिरा, करते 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 यहाँ तक कि 12 साल उसने गो के अल्लाह का जिक्र जंगलों में गो के घूमते घूमते करता रहा। 12 साल के बाद वो बगदाद शरीफ में फिर दाखिल होते हैं। जब फिर दाखिल होते हैं तो उनके अंदर एक कमाल होता है कि कोहड़ी के बदन पर अगर हाथ फेर दे तो कोहड़ का मर्ज जाता रहे, अगर बर्स वाले सफ़ेद दाग वाले के जिस्म पे हाथ फेर दे सफ़ेद दाग की बीमारी ठीक हो जाए, बड़े से बड़ा शैतान किसी पे सवार है तो उसको दम कर दे तो वो शैतान भाग जाए वहाँ से, ये कमाल उसको हासिल हो गया। अब साहब बगदाद शरीफ में इतनी शोहरत हुई उस पीर साहब की, उन मशाइख शेख साहब की इतनी शोहरत हुई कि हज़रत जुनैद बगदादी की खानका से भी लोग जाने लगे ज़ियारत करने के लिए हज़रत की। बहरहाल उनके खानका एकदम लबालब भर गई। हज़रत जुनैद बगदादी को खबर हुई कि भाई आजकल लोग कम नज़र आ रहे हैं, तो बहरहाल तो हज़रत ने कहा, हज़रत को खबर दी गई कि एक पीर साहब हमारे बगदाद शरीफ में आए हैं और उनके ये कमालात हैं। हज़रत ने कहा चलो भाई हम भी ज़ियारत कर लें हज़रत की, कौन पीर साहब तशरीफ लाए हैं। हज़रत जुनैद बगदादी जब तशरीफ़ ले गए ना तो अपने मसनद पर बैठे हुए थे, उन्होंने देखा दूर से सरकार जुनैद बगदादी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ ला रहे हैं, तो उसने कहा कि हज़रत आ रहे हैं, तो उठ खड़ा हुआ और दौड़ा सामने से, दौड़ कर हज़रत का इस्तकबाल किया। हज़रत मुझे हुक्म कर दिया होता मैं आता, मैं खुद आपकी बारगाह में हाजिर हो जाता, आपने ज़हमत क्यों गंवा रखी। आपने कहा नहीं नहीं हज़रत, आपकी ज़ियारत की गर्ज़ से हम तशरीफ़ ले आए, हम आपकी बारगाह में हाजिर हो गए। तो सरकार जुनैद बगदादी उनके मसनद पर बैठे, कुछ बातें होती रही, बातें पूछते रहे, पूछने के बाद हज़रत ने कहा कि पीर साहब आपके कमालात क्या क्या हैं। उसने कहा सरकार कमालात तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत अदा किए हैं, लेकिन मैं जब वजीफ़ा पढ़ता हूँ ना तो ये कमाल मेरे अल्लाह ने मुझे अता फरमाया है कि मैं 12 साल तक आपके जंगलों की खाक छानी मैंने अल्लाह का जिक्र करता रहा जंगलात में, मैं
तो 12 साल के बाद अल्लाह ने मुझे ये कमाल अता कर दिया कि मैं जब वजीफा पढ़ने बैठता हूँ तो दो फरिश्ते आते हैं बुराक लेकर और मुझे बुराक में सवार करते हैं और जन्नत में ले जाते हैं और मैं जन्नत के सब्ज टीले पे बैठकर अपना असल वजीफा पढ़ता हूँ। हजरत ने कहा अच्छा माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बड़ा कमाल अता फरमाया आपको। तो उसने कहा हजरत सरकार जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह ने थोड़ी देर वक्फ और तवक्कुफ फरमा कर फरमाया कि मियाँ आप वजीफा कहाँ से शुरू फरमाते हैं। तो उन्होंने कहा हुजूर बिस्मिल्लाह से शुरू करता हूँ वजीफा। आपने कहा आज हमारी एक नसीहत याद रखना आप वजीफा शुरू करें जब। बोले बताएं। बोले कि वजीफा जब शुरू करें ना आप औज़ु बिल्लाह से शुरू करें। जब वजीफा शुरू करें बड़े औज़ु बिल्लाह मिनश्शैतानिर रजीम आप ज़रूर पढ़ें। ठीक है। अब जब अज़ाद चले गए रुख्सत हो गए, जब रात में वजीफा पढ़ने बैठे तहज्जुद के बाद में, तो दो फरिश्ते आए उनको बुराक पे सवार किया और जन्नत ले गए। जन्नत के सबसे टीले पे जब बैठ के शुरू करने ही वाले थे तो उनको हज़रत की वो नसीहत याद आ गई कि यार अपन वजीफा शुरू करें। हज़रत ने कहा औज़ु बिल्लाह से शुरू करना है, चलो आज औज़ु बिल्लाह से शुरू करते हैं। उन्होंने बड़ा औज़ु बिल्लाह मिनश्शैतानिर रजीम, इतना देखते हैं कि जन्नत के वो नज़ारा जो नज़ारे में करता था वो सब गायब हो गए हैं। और मैंने इधर पलट के देखा तो उन दो फरिश्तों की देखे दो शैतान सींग वाले शैतान खड़े हैं और बुराक की सवारी की देखे घरे की सवारी है और मैं गंदगी के ढेर पे बैठा हुआ हूँ। देख के घबराए और घबरा के दौड़े और दौड़ने के बाद जब फजर तक गिरते पड़ते मरते करते हज़रत जुनैद बगदादी की खानकाह तक पहुँचे फजर के बाद, जाकर कदमों में गिर गए, हुजूर ये क्या माजरा है, ये क्या मामला है मेरे साथ, सरकार तवज्जो फरमाए, मेरी मदद फरमाए, मेरे मसले को और मेरी अख्ता कुशाई फरमाए, मेरे इस मसले को हल फरमा दें। क्या बात है? हजरत ने कहा क्या बात है बेटा, असल बात तो बताओ। आपने कहा, उन्होंने अर्ज किया सरकार आपने फरमाया था कि औज़ु बिल्लाह से वजीफा शुरू करना है, तो मैंने औज़ु बिल्लाह से शुरू किया तो जन्नत के सारे नज़ारे गायब हो गए और वो दो फरिश्तों की जगह दो शैतान थे सींग वाले और बुराक की जगह गधे की सवारी थी। ये मामला मुझे समझ में नहीं आया। तो हज़रत ने फरमाया बेटा तुमने हमारी खानकाह को छोड़कर जंगलात की राह इख्तियार की, अल्लाह का जिक्र तुम करते रहे कमाल हासिल करने के लिए, तो तुमने 12 साल की जो ज़िंदगी काटी है तो 12 साल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तुम्हें कमाल सो अता फरमा दिया है लेकिन तुम्हें अल्लाह का इरफान हासिल नहीं हुआ है। अल्लाह का इरफान तुम्हें जुनैद बगदादी के सामने बैठकर सुनन नवाफिल और फराइज़ इस्लामिया सुनकर ही हासिल होते हैं। अल्लाह का इरफान तुम्हें अल्लाह वालों से ही मिलता, तो इसलिए तुम्हें कमाल तो मिल गया है। अच्छा, ये भी बड़ी कमाल की बात और बड़ी पते की बात अर्ज़ करना चाहता हूँ कि बहुत लोग होते हैं कि साहब शोबदाबाजी करते हैं, साहब फला पीर साहब आए हैं उन्होंने ये कमाल दिखा दिया है, उनके अंदर ये कमाल है, साहब भूख मार देते बड़े बड़े भूत भाग जाते हैं। मेरे भाई, भूत भगाने वाला पीर नहीं होता है, तज़कियाई नफ्स करने वाला पीर होता है, तस्वियाई अखलाक करने वाला पीर होता है, यह है असल पीर का काम। भूत भगाना पीर का काम नहीं है, इस बात को समझे आप। हाँ, पीर का काम दुआ करना है, उसकी दुआ से भूत भाग जाया करते हैं, उसकी दुआ से बड़े बड़े शैतान और बड़ी बड़ी मुहिमत वो के महिमात वो के हल हो जाया करती है, बहुत बड़े बड़े जंग फतेह हो जाते हैं। हज़रत मोहतरम, मैं अर्ज करूँ कि हज़रत सरकार हबीब अजमी रदी अल्लाह ताला अन्हु की बारगाह में, गालिबन हबीब अजमी थे उनकी बारगाह में, बस आखिरी बात अर्ज़ करके मैं रुख्सत होना चाहता हूँ, क्योंकि मैं जिस सादे अंदाज से बयान कर रहा हूँ ना मुझे लगता है कि लोगों को मज़ा नहीं आ रहा है। तो याद रखे मैंने शुरू में कह दिया था कि मैं आपको वो के लुभाने के लिए नहीं बैठा हूँ, मैं आपकी इसलाह करना चाहता हूँ। तो खुदारा खुदारा जो मेरे वालिद मोहतरम और दादा जान सईदी सनदी सिराज हिदायत सईदी सरकार मुंशी मोहम्मद इब्राहिम अलैहि रहमत रिज़वान के जो मुरीद हैं उन तक उनका पैगाम पहुंचाने आया हूं। अरे, आपके पीर ने ज़िंदगी भर तहज्जुद नहीं कज़ा की,
तहज्जुद की नमाज उनकी कजा नहीं। आज हम नमाजों पे नमाज कजा करते हैं, क्या उनकी रूह को तकलीफ नहीं होती होगी? आज हम मस्जिदों का रुख नहीं करते हैं, उनकी रूह को कितनी तकलीफ होती थी कि अरे मेरे मुरीदों ने मेरे हाथ पे वादा किया था, लेकिन आज मेरा मुरीद वो वादा भूल गया है, वो निभा नहीं रहा है वो वादा, तो क्या उनकी रूह को तकलीफ नहीं होती होगी? इसलिए अपने मशाइखे इजाम से फायदा और फैज जाते हैं तो उनके अरवाह को याद रखें, इसाले सवाब करें, ये बात अपनी जगह है, लेकिन साथ साथ उनसे किया हुआ वादा भी निभाए, ये ज़रूरी है। तो बहरहाल हज़रत सरकार हबीब आदमी गालिबन वही थे, उनकी बारगाह में एक शख्स आया कि मुरीद होना चाहता हूँ। तो जब बारगाह में हाजिर हुआ तो गालिबन कोई नमाज का वक्त था, तो वो भी पीछे खड़े हो गए। तो हज़रत के पीछे जब खड़े हुए तो उन्होंने महसूस किया कि हज़रत की ज़बान में लुकनत है, कुरान नहीं पढ़ पाते हैं, कुरान के कुछ वो कि यूँ कह लीजिए कि कुछ हल्के अल्फाज उनको महसूस होते हैं कि वो अदा नहीं हो पा रहे हैं, गालिबन यही वाक़ है। तो उन्होंने ये महसूस किया कि यार इतने बड़े पीर हैं, हज़ारों हज़ार लोग इनके सामने वो कि जानू तलमुज तय करते हैं, तलामीज़ा इनके हज़ारों हज़ार है, लोगों ने लोग इनसे दर्ज हासिल करते हैं, इन पीर साहब का हाल ये कि इनकी नमाज ही सही नहीं। बहरहाल अब उसने कहा कि यार मुरीद तो क्या हुए इनसे, इनकी नमाज ही सही नहीं है, मुरीद क्या? देखो किसी पे वो कुछ चीज़ सीख लेता है ना आदमी, तो उसके अंदर घमंड पैदा हो जाता है, और तस्किया नफ्स तस्किया अखलाक मशाइख इज़ाम जो करते हैं ना, वो उस घमंड ही को ख़त्म करते हैं, हसद की बीमारियों को आपके दिल से दफा कर देते हैं, बुख्स की बीमारियाँ आपके कल्ब से निकाल कर उनके फेंक देते हैं ये मशाइख इज़ाम। लेकिन शर्त है कि आप उसी अकीदे और एतकाद के साथ उनकी बारगाह में हाजिर हों। अब वो उसने कहा कि साहब पीर साहब की तो नमाज ही दुरुस्त नहीं है, क्या इनसे बैत हों? वो जाने लगे, मगरिब के वक्त शहर से निकलने लगे ना, तो रास्ते में देखा कि एक शेर बैठा हुआ, जंगल था शहर से निकलते ही, तो शेर बैठा हुआ है। मैं यार मैं शेर बैठा हुआ मैं कैसे जाऊँ बाहर, मैं शहर से निकल ही नहीं सकता हूँ, निकलूँगा तो शेर रास्ते में बैठा है मुझे नुकसान पहुँचाएगा, मुझे नुकसान पहुंच सकता है, मेरी जान जा सकती है। उसने निकलना मुनासिब नहीं समझा, खड़ा हो गया एक मुनासिब जगह देखकर। इत्तफाकन सरकार हबीब अजवी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का गुज़र हुआ वहाँ से, आपने कहा क्या हुआ, क्या बात है, यहाँ क्यों खड़े हैं आप रास्ते में? तो उन्होंने अर्ज़ किया सरकार मेरे रास्ते में शेर बैठा हुआ तो मैं जा नहीं सकता अपनी मंजिल की तरफ। तो आपने कहा चलो मेरे साथ, हज़रत तशरीफ़ ले गए और शेर का कान पकड़ा और कहा चल जाए हट जाए रास्ते से। मैंने कितनी दफ़ा कहा है हमारे आने वाले मेहमानों का रास्ता ना रुका करो, शेर चलता बना वहाँ से। उसने हाथ जोड़ के कहा सरकार ये क्या मामला है, मामला समझ में नहीं आया। अरे यार एक पीर साहब ऐसे हैं जिनकी नमाज दुरुस्त नहीं है और वो शेर को भगा देते हैं कान पकड़ कर, ये क्या मामला, ये क्या करामत है, ये कमाल कैसा? तो आपने फरमाया बेटा हमने दिल की दुनिया को संवारा है, हमने तज़किया नफ्स किया है, तुम्हारी तरह ज़ाहिरी अमाल को नहीं देखा है, ज़ाहिर को नहीं संवारा है हमने, ये होता है तज़किया नफ्स। बेशक आप देखें ना दारा जान अली रहमतुल्लाह के ताल्लुक से वालिद मोहतरम ने उनकी सवान उमरी में लिखा है कि दारा जान शुरू में अपने वालिद मोहतरम सैयदना मोहम्मद हुसैन कादरी अली रहमतुल्लाह के विसाल के बाद परेशान रहने लगे। ख़ानदान के सारे पीराने निज़ाम से अर्ज़ किया कि आप मुझे मुरीद कर लें, मुझे इजाज़त अता फरमा दें, खिलाफत दे दें, वालिद साहब के मुरीदीन सारे चाहते हैं कि मैं उनकी जगह गो के मसनद खिलाफत पे मसनद इरशाद व तरीक़त पे मैं बैठूँ, हाँ ताकि लोग मेरे हाथ पे मुरीद हो, आप मुझे इजाज़त अता फरमा दें। लेकिन किसी को मौका नहीं मिला या कोई और मामला रहा हो। बहरहाल अब हज़रत ने इसी आलम में एक मतलब लेटे थे दोपहर के वक्त जाके ऊपर अपने रूम के या बरामदे में ऊपर के मंजिल में, देखते हैं कि हज़रत सरकार हसन अली मज़ूब रदी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए हैं। हज़रत हसन अली मज़ूब के बारे में आपने सुन रखा है ना, हमारे ख़ानदान के एक बुज़ुर्ग हैं हसन अली मज़ूब रहमतुल्लाहि तआला अलैह। अब उनके ताल्लुक़ से शुरू हो जाऊँगा तो फिर बात लंबी हो जाएगी, बस हाँ हसन मस्तान के नाम से आप जानते हैं हसन अली मज़ूब रहमतुल्लाहि अलैह।
है ना, उनकी ज़बान पे याद रखें। बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, सूफिया किराम फरमाते हैं कि मज़ूब हर सिलसिले की जान होता है, सिलसिले की जान होता है। किस तरह जान होता है? क्योंकि उस पर अनवार तजलियात हर घड़ी बरसती रहती है। ये मज़ूब की खासियत होती है ना भाई। पीरान निज़ाम, मशाइख निज़ाम जो मसनद इरशाद पे तशरीफ़ फरमा होते हैं ना, उनके जो कैफियत बनती है ना, वो कभी कभी बनती है, और एक मज़ूब की कैफियत बनी हुई रहती है हमेशा। वो उसी कैफियत में रहता है, वो अल्लाह की याद में ही हमेशा मस्त रहता है। बहरहाल उनके बेशुमार वाकयात है, कभी मौका पड़ा तो मैं सुनाने की सआदत हासिल करूँगा। बहरहाल वो देखते हैं दादा हुज़ूर अली रहमतुल्लाह के सरकार हसन अली मज़ूब रहमतुल्लाह तआला अलैह तशरीफ़ लाए और कहा मुंशी क्या बात है? आपने कहा देखिए ना हज़रत, मैंने इस ख़ानदान के सारे लोगों से अर्ज़ कर दिया, सारे पीरों से कह दिया कि मुझे खिलाफत इजाज़त अता फरमाएँ ताकि मैं क्या नाम है अपने वालिद साहब के मसनद इरशाद पे तशरीफ़ फरमाऊँ, मैं बैठूँ, मैं लोग मुरीद होना चाहते हैं मुझसे, तो आप मुझे अता फरमाएँ। तो हसन अली मज़ूब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि चल मैं मुरीद करता हूँ। तो उन्हें पकड़ा, वहाँ से उठाया और लेके हमारी जो गैलरी थी घर के अंदर जब इंटर होने वाली, वहाँ लेके आए और बैठा कर मुरीद किया आपने ख्वाब में। ये कैलूला का वक्त है, दोपहर का वक्त, मुरीद किया। मुरीद करके क्या जा, चल जा तो आज से मेरा मुरीद है। तो वाली साहब ने लिखा सवाने उम्री में कि जब आप बेदार हुए तो आप वहीं उस गैलरी में मौजूद थे, सोए थे ऊपर और उस गैलरी में आप मौजूद थे। फिलहाल अब आपके दिमाग में रहा कि ये तो रूहानी एतबार से हुआ, लोग कब मानेंगे? फिर सैयद अब्दुल क़ादिर साहब रहमतुल्लाह अलैह ने आपको खिलाफत अता फरमाई, फिर आपके यहाँ वो हकीम साहब इलाही बख्श जो थे उन्होंने भी खिलाफत अता फरमाई। ये भी दारा साहब नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह की करामत है कि आपने पहले ही उनको वो के नसीहत फरमा दी। उन्होंने कहा सरकार हम कहाँ लायक हैं इसके, तो आपने फरमा दी ये तुम्हें नहीं दे रहा हूँ, ये मेरे पोतों में जिसे तुम लायक समझो, तुम्हारा दिल गवाही दे दे कि ये उसके लिए है। बहरहाल ये उनकी करामत है, उनको पता था मामलात कैसे होने वाले हैं। बहरहाल मैं जो असल अर्ज़ करना चाहता हूँ, अब मुरीद होने के बाद दार साहब फिर फिक्र में कि क्या करूँ, दिल की सफाई तो हुई नहीं, दिल तो साफ हुआ ही नहीं, तज़किया नफ्स तो हुआ ही नहीं, तस्फिया अखलाक तो हुआ ही नहीं मेरा, अब क्या करूँ, अब कैसे करूं, आगे क्या करूं? तो आप जब लेटे रात में तो देखते हैं कि उनके हमारे परदादा सैयदना मोहम्मद हुसैन रहमतुल्लाह तआला अलैह तशरीफ लाए कि बेटा अब तो मुरीद हो चुके, अब क्या? तो कहा हुजूर मुरीद हो गया ठीक है, लेकिन दिल तो साफ नहीं हुआ ना, दिल तो अभी साफ नहीं हुआ, मेरा तज़किया नफ्स तो नहीं हुआ ना। तो आपने फरमाया अच्छा, तो दो शख्स आए और आपके पेट से सीने की तरफ खूब जोर लगाकर वो के मालिश की। उन्होंने मालिश करने के बाद आपको मतली हुई और आपको कह होने वाली थी, तो आप दौड़ के नाली की तरफ गए ख्वाब में, तो देखा कि एक गोश्त का लोथड़ा वो के कई के साथ निकल के ज़मीन पे वो नाली में गिर गया। तो वालिद मोहतरम ने फरमाया कि लो ये दिल की सफाई भी होगी तुम्हारी। याद रखें ये तो औलिया किराम का खासा है, जो वहबी तौर पर है ना उनके अता होती है कि वो तस्फिया है अखलाक तज़किया नफ्स सेकंडों में फरमा दिया करते हैं, वरना कई नमाजें अदा करनी होती हैं, कई सालों तक तहजुद अदा करनी होती है, कई ला इलाहा इल्लल्लाह की ज़र्ब लगानी होती है, तब जाके ये कल्ब की सफाई होती है, ये गुनाह के वो के सियाह धब्बे जो हमारे दिल पर जम जाते हैं वो के साफ़ होते हैं, उस मेल कुचेल से हमें वो की निजात मिलती है। प्यारे अज़ीज़ दोस्तों भाइयों, आज का पैगाम यही है कि खुदारा दीन पर अमल पैरा हो जाए, अपने बुज़ुर्गों से किए हुए वादे को निभाएं, हाँ दीन पर अमल पैरा हो जाएंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये दुनिया भी तुम्हारी और आखिरत भी तुम्हारी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें और आपको दुनिया में अमल पैरा रहकर ज़िंदगी गुजारने की वो के तौफीक अता फरमाए, फ़राइज़ इस्लामिया वाजिबात इस्लामियों को की पासदारी करने की तौफीक अता फरमाए, और हमारे बुज़ुर्गों के नक्श कदम पर चलकर ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए।
وما علينا الا البلاغ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته